सुबह गर्म पानी और ब्लैक टी पीने के बाद मैंने एज यूजुअल ऑमलेट का ब्रेकफास्ट किया। देन आफ्टर स्टडिंग सर्टेन टॉपिक्स आई मेड tamarind chicken and guess what, it was mouth watering. You keep me wondering, is our love strong just like a love song? Baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder for me. एंड इवनिंग में बाजार कोलकाता गया और इधर उधर देखने के बाद ये हुडी पसंद आया। विंटर्स में जॉगिंग करने के लिए दिस वन इज परफेक्ट। अगर आप विंटर का क्लोथ्स खरीदना चाहते हैं देन दिस टाइम इज द परफेक्ट टाइम, क्योंकि अभी फेस्टिव सीजन भी है और आपको काफी ज्यादा डिस्काउंट मिलने वाला है।